Let's learn the lung auscultation. Lung auscultation means hearing lung sound, like breathing sounds. With this device, this is called stethoscope. We use to hear lung sound, heart sound with this. So for the lung, first of all, in lung, we can hear three normal sounds. That is bronchial, bronchovascular and vascular. First one, bronchial. ब्रोंकियल साउंड सुनने के लिए ब्रोंकियल साउंड हमें ट्रेकिया के बगल में और एबव द क्लैविकल हमें सुनाई देगा, जिसके लिए हम स्टेथोस्कोप, दिस इज़ कॉल्ड द बेल, बेल को हम क्लैविकल के ऊपर प्लेस करेंगे, नहीं तो ट्रैकिया के बगल में भी हम यहाँ पे भी सुन सकते हैं, यहाँ नहीं तो हम यहाँ हमें यहाँ पे ब्रोंकियल साउंड देगा। ब्रोंकियल साउंड्स के कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है कि वो बहुत लाउड साउंड होता है। सॉरी, मेरे बैकग्राउंड में भी काफ़ी लाउड साउंड आ रहा है, तो लाउड होता है, हाई पिच होता है, ईजिली आप सुन सकते हो। देन सेकेंड वन इज़ द ब्रोंकियोवेस्क्युलर। ब्रोंकियोवेस्क्युलर साउंड्स हमें फर्स्ट सेकेंड इंटरकोस्टल स्पेस में सुनाई देगा, स्टर्नम के बगल में। हम जो ये बेल है उसको हम बोनी प्रोमिनेंस पे नहीं रखते हैं, बोनी प्रोमिनेंस मतलब के बीच में रखते हैं, लाइक इसलिए मैंने बोला कि हम इसे फर्स्ट और सेकंड इंटरकोस्टल स्पेस में रखते हैं। लाइक यहाँ पे दो रिब्स होंगे, तो उन दो रिब्स के बीच में अगर हम रखेंगे तब हमें लंग साउंड सुनाई देगा। अगर हम बोनी प्रोमिनेंस पे रखेंगे तो हमें कोई साउंड नहीं सुनाई देगा। तो हम फर्स्ट और सेकंड इंटरकोस्टल स्पेस में स्टर्नम के बगल में हम ब्रोंकोवेस्कुलर साउंड सुन सकते हैं। एंड फॉर द वेस्कुलर साउंड्स अराउंड होल लंग्स में हम सुन सकते हैं, बट जनरली हम फोर्थ फिफ्थ इंटरकोस्टल स्पेस में चेक करने के लिए मतलब सुनते हैं। और हम लंग साउंड जो है वो पोस्टीरियरली भी सुन सकते हैं, लाइक पीछे से हमारा जो स्कैपुला है उसका जो मीडियल बॉर्डर है वहाँ पे इसको प्लेस करके, वर्टिब्रा है उसके दोनों साइड लेटरली प्लेस करके हम भी ये लंग साउंड सुन सकते हैं। सो दैट्स इट फॉर द टुडे। थैंक यू सो मच, बाय बाय।